और अपने दिल्ली दौरे के दौरान मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा ने आज नई दिल्ली के जनपथ लेन कनॉट प्लेस स्थित राजस्थान सरकार के देवस्थान विभाग के अंतर्गत संचालित श्री बटुक भैरव मंदिर में पूजा अर्चना की। इस दौरान सीएम भजन लाल ने प्रदेश के लोगों की खुशहाली की कामना की।